विक्रमी पुरुष लेकिन सर पर चलता न छत्र पुरखों का धर, अपना बल तेज जगाता है सम्मान जगत से पाता है। रश्मि रथी सर्ग 3 भाग 1, 2 और 3 में अभी तक आपने सुना कि पांडवों का अज्ञातवास समाप्त हो चुका है। पांडवों की तरफ से भगवान श्री कृष्ण शांति दूत बनकर हस्तिनापुर आते हैं। वे दुर्योधन से कहते हैं कि पांडवों को न्यायपूर्वक आधा राज्य दे दो, यदि नहीं तो केवल 5 ग्राम दे दो उन्हें जीवन गुजर बसर करने के लिए। परंतु अहंकारवश दुर्योधन इस प्रस्ताव को भी ठुकरा देता है, उल्टे भगवान श्री कृष्ण को कैद करने के लिए आगे बढ़ता है। इस पर भगवान श्री कृष्ण अपना विराट रूप दिखाते हैं। तत्पश्चात भगवान श्री कृष्ण वापस लौटते हैं। रास्ते में कर्ण मिलता है। कर्ण को वे अपने रथ पर बिठा लेते हैं। परस्पर बातें चलती है। वे कर्ण से कहते हैं कि इस प्रलयकारी युद्ध को टालना अब सिर्फ तुम्हारे हाथ में है। यदि तुम पांडव खेमे में आ जाओ, जहां वास्तविक मां कुंती और 5 पांडव तेरे ही अनुज हैं। परंतु कर्ण इस प्रस्ताव को ठुकरा देता है और भगवान श्री कृष्ण से जो कहते हैं वो रश्मि रथी सर्ग 3 भाग 4 में आप सुनेंगे। जब भगवान श्री कृष्ण कर्ण को पांडव खेमे में आने की बात करते हैं, इसके जवाब में कर्ण कहता है कि कुंती ने तो केवल जन्म दिया है, परंतु माँ का कर्म तो राधे ने किया है। अगर मैं ऐसा करता हूँ तो दुनिया मुझे लोभी लालची कहेगा। अब वापस लौटने का समय चला गया है। मुझे धर्माधिराज का ज्येष्ठ बनने की कोई अभिलाषा नहीं है। इस झूठ मूठ में मुझे कोई रस समझ नहीं आता। अंततः कर्ण भगवान श्री कृष्ण को नमन कर रथ से उतर आता है। कवि रामधारी सिंह दिनकर जी ने भगवान श्री कृष्ण कर्ण वार्तालाप में जो बातें लिखी है, जो हमारे जैसे नासमझ लोगों के लिए विपरीत परिस्थिति में भी अपने कर्तव्य पर कर्तव्यनिष्ठ बने रहने की चेतना जागृत कर जाती है। आइए सुनते हैं। सच है मेरी है आस उसे, मुझ पर अटूट विश्वास उसे। हाँ सच है मेरे ही बल पर ठाना है उसने महासमर। पर मैं कैसा पापी हूँगा, दुर्योधन को धोखा दूंगा। रह साथ सदा खेला खाया, सौभाग्य सुजस उससे पाया। अब जब विपत्ति आने को है, घनघोर प्रलय छाने को है, तज उसे भाग यदि जाऊंगा, कायर कीर्तन्य कहलाऊंगा। मैं भी कुंती का एक तनय, किसको होगा इसका प्रत्यय। संसार मुझे धिक्कारेगा, मन में यही विचारेगा। फिर गया तुरंत जब राज मिला, यह कर्ण बड़ा पापी निकला। मैं ही न सहूंगा विषम डंक, अर्जुन को भी होगा कलंक। सब लोग कहेंगे डर कर ही, अर्जुन ने अद्भुत नीति गही। चल चाल कर्ण को फोड़ लिया, संबंध अनोखा जोड़ लिया। कोई न कहीं भी चूकेगा, सारा जग मुझ पर थूकेगा। तब त्यागशील जब योगदान मेरे होंगे, मिट्टी समान लोभी लालची कहलाऊंगा। किसको क्या मुख दिखलाऊंगा, जो आज आप कह रहे आर्य। कुंती के मुख से कृपाचार्य सुन बही हुए लज्जित होते, हम क्यों रण को सज्जित होते। मिलता न कर्ण दुर्योधन को, पांडव न कभी जाते बन को। लेकिन नौका तट छोड़ चली, कुछ पता नहीं किस ओर चली। यह बीच नदी की धारा है, सूझता न कूल किनारा है। ले लील भले ही धार मुझे, लौटना नहीं स्वीकार मुझे। धर्माधिराज का ज्येष्ठ बनूं, भारत में सबसे श्रेष्ठ बनूं। कुल की पोशाक पहन करके सिर उठा चलूं कुछ तन करके। इस झूठ मूठ में रस क्या है, कि सब यह सुजस सुजस क्या है। सिर पर कुलीनता का टीका, भीतर जीवन का रस फीका। अपना न नाम जो ले सकते, परिचय न तेज से दे सकते। ऐसे भी कुछ नर होते हैं, कुल को खाते और खोते हैं। विक्रमी पुरुष लेकिन सर पर चलता न छत्र पुरखों का धर। अपना बल तेज जगाता है, सम्मान जगत से पाता है। सब उसे देख ललचाते हैं, कर विविध यत्न अपनाते हैं। कुल गोत्र नहीं साधन मेरा, पुरुषार्थ एक बस धन मेरा। कुल ने तो मुझको फेंक दिया, मैंने हिम्मत से काम लिया। अब वंश चकित भरमाया है, खुद मुझे खोजने आया है। लेकिन मैं लौट चलूंगा क्या, अपने प्रण से बिचलूंगा क्या। रण में कुरुपति का विजय भरण, या पार्थ हाथ कर्ण का मरण। हे कृष्ण यही मति मेरी है, तीसरी नहीं गति मेरी है।
मैत्री की बड़ी सुखद छाया, शीतल हो जाती है काया। धिक्कार योग्य होगा वह नर, जो पाकर भी ऐसा तरवर हो। अलग खड़ा कटवाता है, खुद आप नहीं कट जाता है। जिस नर की बाह गही मैंने, जिस तरु की छाह गही मैंने, उस पर न बार चलने दूंगा, कैसे कुठार चलने दूंगा। जीते जी उसे बचाऊंगा, या आप स्वयं कट जाऊंगा। मित्रता बड़ा अनमोल रतन, कब इसे तौल सकता है धन। धरती की तो क्या बिसात, आ जाए अगर बैकुंठ हाथ, उसको भी न्यूछावर कर दूं, कुरुपति के चरणों पर रख दूं। सिर लिए स्कंद पर चलता हूँ, उस दिन के लिए मचलता हूँ। यदि चले वज्र दुर्योधन पर, ले लूं बढ़कर अपने ऊपर। कटवा दूं उसके लिए गला, चाहिए मुझे क्या और भला। सम्राट बनेंगे धर्मराज, या पाएगा कुरुराज ताज। लड़ना भर मेरा काम रहा, दुर्योधन का संग्राम रहा। मुझको न कहीं कुछ पाना है, केवल ऋण मात्र चुकाना है। कुरुराज चाहता मैं कब हूँ, सम्राज चाहता मैं कब हूँ। क्या नहीं आपने भी जाना, मुझको ना आज तक पहचाना। जीवन का मूल समझता हूँ, धन को मैं धूल समझता हूँ। धनराज से योग ना लक्ष्य नहीं, साम्राज्य भोगना लक्ष्य नहीं। भुजबल से कर संसार विजय, अगणित स्मृतियों का संचय। दे दिया मित्र दुर्योधन को, तृष्णा छू भी न सकी मन को। वैभव विलास की चाह नहीं, अपनी कोई परवाह नहीं। बस यही चाहता हूँ केवल, दान की देव सरिता निर्मल। करतल से झरती रहे सदा, निर्धन को भरती रहे सदा। तुच्छ है राज्य क्या है केशव, पाता क्या नर कर प्राप्त विभव। चिंता प्रसूत अत्यल्प हास, कुछ चाक चीक कुछ क्षण विलास। पर वह भी यही गवाना है, कुछ साथ नहीं ले जाना है। मुझसे मनुष्य जो होते हैं, कंचन का भार न ढोते हैं। पाते हैं धन बिखराने को, लाते हैं रतन लुटाने को। जग से न कभी कुछ लेते हैं, दान ही हृदय का देते हैं। प्रसादों के कनकाव शिखर होते, कबूतरों के ही घर। महलों में गरुड़ न होता है, कंचन पर कभी न सोता है। बसता वह कहीं पहाड़ों में, सैलों की फटी दरार। होकर समृद्धि सुख के अधीन, मानव होता नित तप छीन। सत्ता किरीट मणिमय आसन, करते मनुष्य का तेज हरण। नर विभव हेतु ललचाता है, पर वही मनुज को खाता है। चांदनी पुष्प छाया में पल, नर भले बने सुमधुर कोमल। पर अमृत कलेश का पिए बिना, आतप अंधड़ में जिए बिना। वह पुरुष नहीं कहला सकता, विघ्नों को नहीं हिला सकता। उड़ते जो झंझा बातों में, पीते जो बारी प्रपातों में। सारा आकाश आयन जिसका, विषधर भुजंग भोजन जिसका। वे ही फरिबंध छुड़ाते हैं, धरती का हृदय जुड़ाते हैं। मैं गरुड़ कृष्ण मैं पक्षीराज, सिर पर न चाहिए मुझे ताज। दुर्योधन पर है विपत घोर, सकता न किस विधि उसे छोड़। रणखेत पाटना है मुझको, अहिपास काटना है मुझको। संग्राम सिंधु लहराता है, सामने प्रलय गहराता है। रह रह कर भुजा फड़कती है, बिजली सी नसें कड़कती है। चाहता तुरंत मैं कूद पड़ूं, जीतूं कि समर में डूब मरूं। अब देर नहीं की जय केशव, अब शेर नहीं की जय केशव। धनु की डोरी तन जाने दे, संग्राम तुरंत थन जाने दे। तांडवी तेज लहराएगा, संसार ज्योति कुछ पाएगा। पर एक विनय है मधुसूदन, मेरी यह जन्म गता गोपन। मत कभी युधिष्ठिर से कहिए, जैसे हो इसे दबा रहिए। वे इसे जान यदि पाएंगे, सिंहासन को ठुकराएंगे। साम्राज्य न कभी स्वयं लेंगे, सारी संपत्ति मुझे देंगे। मैं भी न उसे रख पाऊंगा, दुर्योधन को दे जाऊंगा। पांडव वंचित रह जाएंगे, दुख से न छूट वे पाएंगे। अच्छा अब चला प्रणाम यार, हो सिद्ध समर के शीघ्र कार। रन में ही अब दर्शन होगा, सर से चरण स्पर्शन होगा। जय हो दिनेश नभ में बिहरे, भूतल में दिव्य प्रकाश भर। से राधे उतर आया, हरि के मन में विस्मय छाया। बोले कि वीर सतबार धन्य, तुझसा न मित्र कोई अनन्य। तू कुरुपति का ही नहीं प्राण, नरता का है भूषण। आपने धैर्यपूर्वक सुना, आपका आभार। जय हिंद, जय भारत।